ये कहानी सिर्फ एक बोतल की नहीं है। ये कहानी सिर्फ एक माँ और उसके बच्चे की ही नहीं है। ये कहानी है मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा जिले की, जहां एक छोटी सी बोतल ने 16 माओं की गोद सूनी कर दी। ये कहानी है उस दोगलेपन के सिस्टम की जिसने दवा के नाम पर जहर पिलाया और सबने इससे मुंह मोड़ लिया। दिल कांप रहा है ये कहानी सुनाने में, लेकिन कहना भी उतना ही जरूरी बनता है, क्योंकि जब सिस्टम सो जाए तो आवाज उठाना हमारी मजबूरी और जिम्मेदारी बन जाती है। छिंदवाड़ा जिला, जहां परसिया और तमिया ब्लॉक में छोटे छोटे गांव एक के बाद एक बच्चे बीमार पड़ने लगे। मां सोचती रही खांसी बुखार है, सिरप दे देते हैं। डॉक्टर ने लिख दिया कोल्ड ड्रिप सिरप, लेकिन उस मां को आखिरकार क्या ही पता था कि वो जो दवा अपने बेटों को पिला रही है, अपने बच्चों को पिला रही है, वो दवा नहीं बल्कि मौत की राह पर उनको ढकेल रही है। सिरप देने के कुछ ही घंटों बाद बच्चों के हाथ ठंडे पड़ गए, आंख पलट गया और सब कुछ खामोश हो गया। एक दिन में एक नहीं, दो नहीं, 16 बच्चों ने दम तोड़ दिया। छिंदवाड़ा की हवा में सिर्फ चीख गूंज रही थी, मैंने दवा नहीं दी थी, मैंने तो अपने बच्चों को जहर पिला दिया। जांच में जो निकला वो किसी डरावने सपने से कम नहीं था। सिरप के अंदर मिला था डाइथिलीन ग्लाइकोल, एक ऐसा केमिकल जो कारो और ब्लैक फ्लूइड में कूलेट के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इंसान के शरीर में जहर की तरह यह काम करता है। सिर्फ 2 मिलीलीटर से लीवर और किडनी काम करना बंद कर देती है। लैब रिपोर्ट में साफ तौर पे बताया गया और लिख दिया गया, कोल्ड ड्रिप और डी कोल्ड सिरप में जहरीली तत्व पाए गए हैं। यानी बच्चों को राहत नहीं, सीधे मौत में ढकेल दिया गया। और ये दवा बनी थी, आप भी सोचकर कांप जाएंगे, श्रेशन फार्मा तमिलनाडु की फैक्ट्री में, जहां ना तो जांच हुई न ही सुरक्षा, और सिस्टम वो तो या तो सो गया था या तो बिक गया था। जब तमिलनाडु की फैक्ट्री में जांच हुई तो अंदर का मंजर चौंकाने वाला नजर आया था। मशीनें पुरानी, सफाई के नाम पर नॉमिनेशन नहीं था और रिकॉर्ड फर्जी था। फिर भी लाइसेंस बढ़ा दिया गया। क्यों? क्योंकि हर अफसर की जेब में नोट चला गया था। जब बच्चे मर गए तब बोला गया टेस्टिंग चल रही थी। लेकिन सवाल है, 16 लाशें गिर चुकी थी, तब टेस्टिंग की जरूरत आखिरकार क्या ही थी? यह कोई गलती नहीं थी, ये कत्ल था। ये मुनाफे के लिए किया गया रासायनिक कत्ल साबित होता है। एक मां रोते हुए बोली, मेरे बच्चों को बस खांसी थी, मैंने सिरप दिया, उसने अपनी आंखों को बंद कर लिया। दूसरी मां ने बोला, डॉक्टर ने कहा दवा सुरक्षित है, पर वो बोतल में मौत निकली। अब छिंदवाड़ा के हर गांव एक मां के आस से टूटी हुई नजर आती है। हर घर में खामोशी है और हर मां की आंखों में बस एक ही सवाल बनता है, मेरे बेटे की आखिरकार क्या ही गलती थी? यह दर्द शब्दों में नहीं बताया जा सकता, और जो सुन रहा है वो जान ले, ये सिर्फ एक मां की चीख पुकार नहीं है, ये वो हर एक मां की चीख पुकार है जो इस धरती पर अपने लाल को जन्म देती है और बहुत ही सपने सजोती है। कार ने इस पर बयान दिया, जांच होगी। फिर बोला गया उस बेंच को बैन कर दिया गया, लेकिन क्या बच्चों की जिंदगी वापस आएगी? डॉक्टर की गिरफ्तारी हुई, मगर सिर्फ इसमें डॉक्टर ही गुनहगार नहीं था। क्या उन अधिकारियों पर कार्रवाई होगी जिन्होंने बिना टेस्टिंग के लाइसेंस दिया? क्या उन इंस्पेक्टर्स को निकाला जाएगा जिन्होंने फैक्ट्री की फर्जी रिपोर्ट पर साइन किया गया था? नहीं, सब छिपा दिया गया, क्योंकि जब सिस्टम खुद ही अपराधी बन जाए तो इंसाफ फाइलों में दबकर दम तोड़ देता है। कुछ एनजीओ और परिवारों ने
अदालत में केस डाला, कोर्ट ने कहा जिम्मेदार पर कार्रवाई होगी, लेकिन आज भी क्या हुआ वो सभी चीजें आपके सामने हैं। फैक्ट्री बंद हुई, नाम बदला गया और वही लोग नए ब्रांड के नाम पर फिर दवा बेचने लगे। यही असली भारत का सिस्टम है, जहां मौत को भी रीब्रांड करके मार्केट में लेबलिंग करके बेच दिया जाता है। कुछ मीडिया चैनलों ने खबर दिखाई, पर कुछ ने इसे छोटी बात कहकर टाल दिया, क्योंकि मरे हुए बच्चे गरीब थे, किसी नेता का नहीं, किसी बिजनेसमैन का नहीं, किसी बड़े आदमी का नहीं और किसी रसूखदार का नहीं था। अगर यही हादसा दिल्ली मुंबई में होता तो 24 घंटे इस पर डिबेट किया जाता और खबरें चलाई जाती, लेकिन छिंदवाड़ा के बच्चों के लिए बस 2 मिनट के लिए हेडलाइन और फिर खामोशी छा जाती है। हर सवाल हम पूछेंगे, क्या हम ऐसे देश में जीना चाहते हैं जहां दवा के नाम पर मौत बेची जा रही है? क्या हम अपने बच्चों को सिर्फ देने से पहले डरेंगे? क्या हम सिस्टम से सवाल पूछेंगे या फिर हर बार की तरह मौन हो जाएंगे? ये लड़ाई सिर्फ उन माओं की नहीं है, ये लड़ाई हमारी भी साबित होती है। जब तक इंसाफ नहीं मिलेगा तब तक हर कोल्ड ड्रिंक बोतल याद दिलाती रहेगी कि हमारा सिस्टम ने दवा पिलाई या फिर दवा के आड़ में धंधे का खेल किया जा रहा है। कोल्ड ड्रिंक फॉर किड रिलीफ लिखा था बोतल पर, लेकिन लिखा होना चाहिए था बच्चों के लिए आखिरी सांस। तब तक दवाओं के बाजार में इंसानियत सस्ती है, तब तक हर बोतल पर मौत का पैगाम लिखा रहेगा और हम चुप रहेंगे। ये कहानी सिर्फ उस मां की नहीं है, ये कहानी सिर्फ एक बच्चे की नहीं है, ये कहानी उस पूरे भारत पर काला धब्बा साबित होती है, जहां इस तरीके से सिस्टम में बैठ के लोग और जिम्मेदार मौत पे रेंगते हुए जा रहे हैं।